जकाराए वीर बजरंगे हर हर महादेव प्रिय भक्तों नमस्कार भक्तों आज हम बहुत ही सरल सा बहुत ही प्यारा सा मंत्र आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके प्रिय भगवान आपके चहेते हनुमान जी महाराज का मंत्र है और ये मंत्र सरलता से आपको स्मरण हो जाता है याद हो जाता है आप इसको बार बार सुनकर अपना कल्याण करा सकते हैं इस मंत्र की विशेषताएं हैं है भक्तों कि ये सभी प्रकार के सुख और शांति प्रदान करता है यदि आप इस मंत्र का श्रवण करते हैं तो आपके घर में सुख और शांति रहेगी आपके जीवन में सुख और शांति रहेगी आपके व्यापार के अंदर सुख रहेगा और शांति रहेगी और आप समझ सकते हैं कि जब आपका जीवन आपका शरीर आपका व्यापार सुख और शांति में रहेगा तो दिन दूनी रात चोगनी उन्नति करेगा निरंतर आगे बढ़ता जाएगा आपका जीवन भी और आपका व्यापार भी और जब ये दोनों आगे बढ़ेंगे तो आप समझ सकते हैं कि आपकी प्रतिष्ठा चारों ओर फैलने लगेगी जिस प्रकार से सूर्य भगवान का प्रकाश फैलता है क्योंकि क्योंकि हनुमान जी महाराज का ये जो प्रभावशाली मंत्र है ये आप सुन रहे हैं तो आज से ही इसको सुनना आरंभ कर दीजिए और इसका लाभ उठाइएगा बहुत ही सरल है और बहुत आनंद आएगा इसको सुनने में भी आपको आइए मैं आपको सुनाता हूँ हनुमान जी महाराज का ये मंत्र ॐ नमो भगवते हनुमते नमः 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 देखा भक्तों कितना प्यारा सा सरल सा ये मंत्र हमने आपको सुनाया है तो बस देर ना करें मात्र 21 बार प्रतिदिन सुनना है और फिर देखिएगा एक मंत्र किस प्रकार से आपके लिए कल्याणकारी सिद्ध होता है तो स्नेह के साथ बोलिए बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय